अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं अनम होम रेमेडी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी के बारे में जो आम लेकिन बहुत परेशान कुन होती है, यानी कि खांसी। चाहे वो खुश्क खांसी हो या हो बलगम वाली, रात को नींद खराब करे या दिन भर गला खराब रखे, ये मसला छोटे बड़े सबको होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि खांसी का इलाज आपके किचन में मौजूद आम अज्जा से मुमकिन है? जी हाँ, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि खांसी की वजूहात क्या होती हैं, कौन सी अलामात ख़तरनाक हो सकती हैं और हम सबसे जो अहम है वो है घरेलू तरीक़ों से इसका मुकम्मल इलाज कैसे मुमकिन है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में आपको एक ऐसा ख़ास नुस्खा भी बताऊंगी जिससे खांसी जल्दी ख़त्म हो सकती है। सबसे पहले बात करते हैं कि खांसी है क्या। खांसी आपको बताते चले, दरअसल जिस्म का कुदरती रद्द अमल होता है जो हमें नुकसानदेह अज्जा से, वायरस से बचाने के लिए काम करता है। जैसे ही गले या सांस की नाली में खराश होती है या तकलीफ महसूस होती है, जिस्म खांसी के जरिए इसे बाहर निकालने की कोशिश करता है। खांसी दो किस्म की होती है, एक होता है खुश्क खांसी, ड्राई कफ जिसे कहते हैं, जिसमें बलगम नहीं आता। दूसरा होता है वेट और प्रोडक्टिव कफ, जिसे बलगम वाली खांसी कहते हैं, जिसमें सीने में जैसे बलगम जमा हो जाता है। खांसी की वजूहात की बात की जाए ना, तो वायरस या फ्लू वगैरह की वजह से, नज़ला ज़ुकाम की वजह से, एलर्जी की वजह से, तंबाकू नोशी की वजह से हो जाती है, धूल आलूदगी या धुएं से हो जाती है, सांस की बीमारियां जैसे दमा या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो तो इस वजह से खांसी हो जाती है, गले की खराश की वजह से हो जाती है और खुश्क मौसम की वजह से। ये जानना भी ज़रूरी है कि अगर खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा हो जाए या खून आए या सांस लेने में दुश्वारी हो तो फौरी डॉक्टर से भी रुजू करना चाहिए। अब बात करते हैं खांसी के घरेलू इलाज के मुतालिक, घरेलू नुस्खों की जिनसे आप खांसी को काबू में ला सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं शहद की। शहद कुदरती एंटीबैक्टीरियल खुसूसियात रखता है, ये गले को नरम करता है और ख़राश को भी कम करता है। 1 चम्मच शहद को नीम गर्म पानी या लीमू के रस के साथ अगर मिलाकर ले लिया जाए ना दिन में 2 बार, तो इससे खांसी में आफाका होता है। अदरक में कुदरती तौर पर स्वेलिंग को कम करने की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कुछ ताज़ा अदरक को आप कुचलकर 1 कप आप पानी में उबाल लीजिए, इसमें 1 चम्मच शहद डालें और गरम गरम पी लें, इससे भी फ़ायदा होता है। लौंग भी गले की खराश के लिए फ़ायदेमंद है। आप 2 से 3 लौंग को हल्की आंच पर अगर आप सेक लेते हैं और फिर पीस कर शहद में मिलाकर अगर आप खाते हैं तो इससे भी खांसी ठीक हो जाती है। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, खांसी के खिलाफ बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। 1 कप गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर आप रात को सोने से पहले ले लीजिए। काली मिर्च बलगम खारिज करने में हेल्प करती है। बलगमी खांसी का मसला है तो आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर 1 चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। और तुलसी के पत्ते सांस की नाली को साफ करते हैं। 5 से 6 तुलसी के पत्ते 1 कप पानी में उबाल लीजिए और शहद डालकर आप इस कहवे को पी लें। नमक वाले पानी से गरारे करें, इससे आपके गले की खराश कम होती है और दर्द भी कम होती है। 1 गिलास नीम गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालकर गरारे कीजिए, दिन में इसे 3 बार कर सकते हैं। इलाज के साथ साथ आपको पता है परहेज़ भी ज़रूरी है, वरना खांसी जो है ना लंबे अरसे तक रह सकती है। तो इन बातों का ख़ास ख्याल रखें। ठंडा पानी या आइसक्रीम से परहेज़ करें, गर्दो गुबार या आलूदगी से बचें, धुआं, सिगरेट और तंबाकू नोशी से दूर रहें। ज़्यादा पानी पीजिए ताकि बलगम नरम हो और निकल सके। सांस लेने के लिए नीम गर्म पानी का भाप लीजिए। ज़्यादा बातचीत या ऊंची आवाज़ में बोलने से गुरेज करें अगर आपको खांसी का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। अब ख़ास नुस्खे की बात करें खांसी के लिए जो बहुत ज़बरदस्त है, उसमें आपको चाहिए होगा कवार गंजल का ताज़ा गूदा। जी हाँ, एलोवेरा जेल 2 चाय के चम्मच, शहद 1 चम्मच और नींबू का रस 1 चम्मच। तीनों अज्जा को अच्छी तरह मिक्स कीजिए, सुबह नहार मुँह खाइए। ये खुश्क खांसी और गले की स्वेलिंग को कम करता है, बहुत बेहतरीन इलाज है। अगर बच्चे को खांसी हो रही है ना, तो ये नुस्खे मुफीद है जो आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। शहद लेकिन सिर्फ 1 साल से बड़े बच्चों को देना है आपने। और अदरक या तुलसी की चाय हल्की मिकदार में, थोड़ी सी मिकदार में दे सकते हैं। नीम गर्म पानी पिलाएं, लेकिन ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा है तो डॉक्टर से रुजू करें। खांसी के साथ बुखार है या खांसी के दौरान खून आता है, सांस लेने में दुश्वारी होती है, बच्चों को नींद का ना आना या सांस फूलना, तो फ़ौरन डॉक्टर के रुजू करें। तो मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, ये थी मुकम्मल गाइड खांसी के घरेलू इलाज पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करें और अनम होम रेमेडी अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।